नमस्ते दोस्तों, बर्ड्स लाइव में आपका स्वागत है। और देखिए इस चैनल को, ये कलंका मादी है और नर है लाल आँख की, रेड आइज मद्रासी। इसका एक बच्चा है। ये देखिए बच्चे को। अभी तो फिलहाल काला है, पर बाद में रेड आई की होगी या ग्रीन आँख की हो जाएगी। और ये नर जिरिया नर है और मादी सब्जी मद्रास, मादी रिगदर मद्रास है और नर रेडाइस मद्रास। इसका बच्चा सब्जी अच्छा हुआ है। नर का आँख देखिए बहुत लाल है, रेड है। और एक जड़ा देखिए, ये व्हाइट मद्रास है। मादी फुल श्री मद्रास। इसका बच्चा हुआ है 2 बच्चा। इसका बच्चे को दिखाता हूँ मैं। ये देखिए, और अब देखिए मेरे दोनों जिया मद्रास। जिया मद्रास की बहुत अच्छी उड़ान है, बहुत अच्छी उड़ती है। देख लीजिए, इसके आँख को देख लीजिए। ये देखिए कलशिया मद्रास। देखिए कलशिया मद्रास को देखिए, इसके आँख देखिए बहुत रेड है। ये देखिए ग्रीन आई मद्रासी, मेरे ग्रीन आँख की है। ये देखिए आगे देखिए इसके, अच्छा दिख रहा है, फोकस में नहीं आ रहा है। ये देखिए ग्रीन आई मद्रास है। इसकी आँख देखिए बिल्कुल ग्रीन है। देखिए मेरा सेंट्रल मद्रास है और नाम चीनी मद्रास है। देख लीजिए अच्छी तरह से। ये अंडे भी दे आया हुआ है, अंडे दे चुकी है। इसकी आँख देखिए रेड, कैसे रेड है। दोस्तों अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लेना मेरे चैनल को।
मेरा नया नया चैनल है। आपकी एक लाइक से मेरा क्या कुछ बनता है जनाब। कॉन्फिडेंस बहुत बढ़ जाता है। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लेना। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।